अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान ए के बलोच। आप मेरा यूट्यूब फेसबुक चैनल ए के बलोच देख रहे हैं। नाजरीन, आज 1 दिसंबर है और इतवार का दिन है। आने वाले मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल से आपको आगाह करते हैं। कोशिश करें वीडियो को कंप्लीट देखें, लाइक्स कर दिया करें और आगे ये हमारा मैसेज शेयर कर दें। नाजरीन, पिछले 2 दिनों से पंजाब, KPK, बलूचिस्तान, गिलगित कश्मीर के और थल के बाज़ इलाकों में भी मतला आलूद है। बादलों की आमद-ओ-रफ्त जारी है जिससे कहीं हल्की तो कहीं दरमियानी और बलूचिस्तान के कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश, जिससे मानसून बारिशों की यादें ताज़ा हो गई। नाजरीन, आने वाले दिसंबर और जनवरी की कुछ मुख्तसरन आउटलुक भी हम आपके सामने रखेंगे। नाजरीन, आज शाम रात इतवार यानी आज शाम रात और सोमवार मंगल इस पीरियड में दोबारा बलूचिस्तान के जो इलाके हैं किला, अब्दुल्ला, सिब्बी, ज़ियारत, क्वेटा, बारखान, मकरान, लोरालाई, पिशीन, इसके अलावा जो इलाके शेरानी, कोलू, नसीराबाद, झलमगसी, सिबी के इलाके हो गए। शुमाल शर्की बलूचिस्तान के बेशतर इलाकों में वक्फ़ों से गहरे बादलों की आमद-ओ-रफ्त जारी रहेगी। कहीं हल्की तो कहीं गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश, कुछ इलाकों में बारिश के साथ यालाबारी का इम्कान भी है। लिहाजा शहरी हज़रात तेज़ हवाओं, बारिश और गरज चमक में गैर ज़रूरी सफ़र ना करें। अपना ख्याल रखें अपने पालतू जानवरों का। इसके बाद ज़्यादातर बलूचिस्तान में मौसम साफ़ हो जाएगा। सर्दी की लहर होगी जिसके बायस रात और दिन के टेम्परेचर मज़ीद गिरेंगे। इसके बाद आ जाते हैं नाजरीन जो पंजाब के इलाके हैं, थल के इलाके हैं। आज शाम रात और सोमवार मंगल इस पीरियड में हमारे जो इलाके हैं DG खान हो गया, तौसा, मुल्तान, भावलपुर, लोधरा, विहाड़ी, मेलसी, बूरेवाला, इसके अलावा मुजफ्फरगढ़ के इलाके हो गए, कोटद्दू के इलाके हो गए। इसके अलावा जो हमारे पाकपतन, उकाड़ा, साहिवाल, लाहौर, फैसलाबाद, गुजरांवाला, सियालकोट, सरगोदा, भक्कर, मनकेरा, कलूरकोट, चुबारा, लिया, इसके अलावा दरिया खान के इलाके हो गए, सराय थल के बेशतर इलाकों में। इसके अलावा जो हमारे पास पोठार के इलाके हैं जिनमें चकवाल, अटक, जेलम, मियाँ वाली के तमाम इलाके, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, खिता पोठार के अक्सर इलाके आज शाम रात और सोमवार जो सोमवार का दिन है और इसके अलावा जो मंगल का दिन है, इनमें ज़्यादातर इलाकों में मतलब अबरालूद रहेगा। बादलों की आमद-ओ-रफ्त जारी रहेगी। कहीं तेज़ हवा तो कहीं हल्की हवा। इसके अलावा कहीं कहीं हल्की बारिश, दरमियानी बारिश, कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ अच्छी बारिश हो सकती है जिसके साथ यालाबारी का इम्कान भी रहेगा। मंगल के बाद ज़्यादातर मंगल जो दोपहर तक ज़्यादातर मतलब साफ़ हो जाएगा, दोबारा तेज़ धूप होगी। इसके अलावा कुछ इलाकों में गर्द आलूद तेज़ हवाएँ, ठंडी हवाएँ चलेंगी, सर्द हवाएँ चलेंगी। कुछ इलाकों में मौसम काफ़ी हद तक बेहतर हो जाएगा। लिहाजा जो सोलर हज़रात हैं, जो सोलर ट्यूबवेल के जो किसान हज़रात हैं, अपनी जो सोलर सिस्टम की जो आबपाशी है उसको जल्द अज जल्द मुकम्मल करें। 10 दिसंबर के बाद आहिस्ता आहिस्ता दोबारा धुंध का सिलसिला शुरू हो जाएगा, शदीद सर्दी का सिलसिला शुरू हो जाएगा जिसकी अपडेट हम आपको दोबारा देंगे। इसके अलावा जो कश्मीर के इलाके हैं, बलाई KPK के इलाके हैं जिनमें पेशावर, क्वाड, बनू मर्दान, सवात, करक, डेरा इसमाइल खान, इसके अलावा जो सवाबी के इलाके हैं, हरीपुर के इलाके हैं, मालाकांड के इलाके हैं, कश्मीर के मरी के जितने भी इलाके हैं, नीलम, इसके अलावा मीरपुर ख़ास, बालाकोट, रावलाकोट, सदनौती समेत बेशतर इलाकों में, गिलगित के बेशतर इलाकों में बादलों की आमद-ओ-रफ्त जारी रहेगी। आज शाम रात और सोमवार मंगल के रोज़ भी मतलब अबरालूद रहेगा। कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बारिश और कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश और यालाबारी के इम्कान है। और बुलंद पहाड़ी जो मकामात हैं उनमें बर्फ़बारी भी हो सकती है, बर्फ़बारी का भी इम्कान है, जैसे कि बलाई KPK, मरी, गलियात के इलाके आज और सोमवार मंगल के दिन बर्फ़बारी का इम्कान है। जो सयाह हज़रात हैं बर्फ़बारी के देखने के शौकीन तो इन इलाकों में इस पीरियड में जा सकते हैं। इसके अलावा नाज़रीन जो कश्मीर हमारे पास सिंध के इलाके हैं, सक्खर, घोटकी, कश्मोर समेत बलाई सिंध के बेशतर इलाकों में ज़्यादातर मौसम खुश्क रहेगा। जनूबी बलूचिस्तान में भी ज़्यादातर मौसम खुश्क रहेगा।
रात और सुबह के औकात धुंध और स्मोक बरकरार रहेगी। लाहौर के जो इलाके हैं, कसूर के इलाके, इनमें भी ज़्यादातर फोग होगी। ताहम अगर आने वाले दिनों में धुंध की शिदत में मज़ीद इजाफ़ा होगा और रात और दिन का टेम्परेचर में मज़ीद कमी होगी। तो हमारा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें। इंशाअल्लाह जनवरी की प्रेडिक्शन आने वाली वीडियो में हम आपको खुशखबरी के साथ देंगे। अपना ख्याल